अहम खबर दें आपको, अमरीकी फ़ौजी तैयारे सैलाब मुतासरीन के लिए इमदादी सामान लेकर पाकिस्तान पहुँच गए हैं। नूर खान एयरबेस पर इमदादी सामान पहुँचने के मौके पर पाक फ़ौज के अफसरान और अमरीकी नाज़िमुल उमूर नेटली बेकर भी मौजूद थीं। अमरीकी फ़ौजी तैयारे सैलाब मुतासरीन के लिए इमदादी सामान लेकर पाकिस्तान पहुँच गए हैं। नूर खान एयरबेस पर पाक फ़ौज के अफसरान, अमरीकी नाज़िमुल उमूर नेटली बेकर भी मौजूद थीं। अमरीकी फ़ौजी तैयारे सैलाब मुतासरीन के लिए इमदादी सामान लेकर पाकिस्तान पहुँचे हैं। नूर खान एयरबेस पर इमदादी सामान पहुंचने के मौके पर पाक फ़ौज के अफसरान और अमरीकी नाज़िमुल उमूर नेटली बेकर भी मौजूद थीं।